फैमिली, आप कैसे हो? मैं तो बहुत बढ़िया हूँ। आप कैसे हो? मेरी बुल्ली तो अच्छी है। और आप क्या कर रहे हो? खाना खा रहे हो? हम तो मैच दिखा रहे। क्या आप मैच दिखा रहे हो? जैसे हम बोलेंगे मैं जीते तो हम मन छूटा है और हम आप उसको खा ही रहे, तब होटल जा ही रहे हम, तब मुझे भी लेकर जाएंगे होटल। कौन जाएगा आपको लेकर होटल? मेरा मतलब गाँव जाएंगे। गाँव कब जाओगे आप? 1 हफ्ते बाद। कल हम गाँव जाएंगे। पैकिंग हो गई आपकी? पैकिंग तो हो रही है, इस पर यहाँ पर कोई तो मस्ती कर रहा है, कोई चिल्ला रहा है। ये तो तभी ये चिल्ला रही है आंटी। पापा बोलिए आ पापा, ऐसे बोलिए आंटी। अब गाइस हम वीडियो में मिलेंगे आप तो। बाय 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 बाय। अंशी भाग गई। अंशी जा रही कहाँ? अंशी कहाँ गई? अंशी बाय। अंशी बाय। जो कदमों से अपने घर में खुशियाँ लाती है, अलग अलग ही छिड़ो। वो लाडली ही तो बेटी कहलाती है। पापा मुझे नहीं खाओगे मैंने खाओगे गाँव यहाँ से बाय। अंशी बाय बाय बाय। डाली डाली फूलों की लक्ष्मी यहाँ पे बैठने के लिए मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में बादलों की ओर के ओढ़नी वादियाँ गीत सुनाए मीठे मीठे। माँ लक्ष्मी नगर है हम मेरे उत्तराखंड में। पापा ये कौन सी दाढ़ी है? वो सफाई करती है, नीचे साफ करती है। वो वाली दाढ़ी है। साफ करती है। अच्छा ये दीवार के साथ तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियाँ गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हम इंदौर से यहाँ पहुँचे 1 घंटा 20 मिनट लग गया। मैं इंदौर से उज्जैन पहुँचने में। यार कुछ भी कहो, पहाड़ों में जाने की बात ही अलग होती है।